तो आज मैं अपनी टीवी खोल देता हूँ। होता कुछ ऐसा है कि मेरे टीवी का वाईफाई काम नहीं कर रहा होता है और मैं वो देख के काफी परेशान हो जाता हूँ। इसीलिए मैं यूट्यूब चाचा की हेल्प लेता हूँ कि इसमें क्या किया जाए, और वहाँ पे ये लोग बताते हैं कि हमें अपनी टीवी खोलनी पड़ेगी। तो यूट्यूब चाचा की हेल्प लेते हुए मैं अपनी टीवी खोलना शुरू कर देता हूँ। सबसे पहले मैं एक स्क्रू खोलता हूँ और फिर ऐसे करते करते सारे स्क्रू खोलने के बाद मैं टीवी का बैक पैनल ओपन कर देता हूँ। और जो भी दिक्कत है वो इस वाईफाई मॉड्यूल में है, तो मैं इस वाईफाई मॉड्यूल को साफ करता हूँ अच्छे से एंड अपनी टीवी को दोबारा से बंद कर देता हूँ। एंड जब मैं टीवी ऑन करता हूँ अब मेरा वाईफाई काम करने लग जाता है। खैर अब मैं इसमें यूट्यूब देखूंगा, इतने में आप करो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब।